तो हेलो दोस्तों, क्या आप भी अपने स्नैपचैट पर कोई वीडियो बनाते हो या रील बनाते हो तो आपकी वीडियो रिकॉर्ड होती है और वॉइस रिकॉर्डिंग नहीं होती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये हर फ़ोन में प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो आपको दोस्तों कन्फ्यूज बिल्कुल नहीं होना। इस वीडियो में दोस्तों बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूँ। मतलब एक क्लिक में आपकी आवाज़ भी आ जाएगी, वो भी लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है जी। तो इसलिए दोस्तों आपको वीडियो ध्यान से देखना है। तो आपको क्या करना है, मोबाइल फ़ोन को ओपन कर लेना है और स्नैपचैट में आ जाना है। स्नैपचैट को ओपन कर लेना है ऐसे। तो उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ आपका प्रोफाइल का आइकन दिखेगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है ऐसे। तो उसके बाद में दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर आपको सेटिंग का आइकन देखने को मिल जाएगा, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है ऐसे। जब क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग आपको देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है नोटिफिकेशन, ठीक है। तो आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है ऐसे। तो उसके बाद में आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। तो जैसे हमने दोस्तों इसको ऑन करके रखा हुआ है, इसको भी मैंने ऑन किया, इसको नहीं करना है, ठीक है। बाकी जितनी भी सेटिंग है सबको ऑन कर देना है, जैसे हमने ऑन करके रखा हुआ है, देख लो, ठीक है। आपको लाइव प्रूफ करके दिखा रहा हूँ, ठीक है जी। उसके बाद में आपको क्या करना है, सारी ऑन कर देना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, बैक आ जाना है। जब बैक आ जाओगे तो उसके बाद में आपको कोई वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेना है, ठीक है। मैं रिकॉर्डिंग करके आपको दिखाता हूँ। तो जैसे इस पर हम क्लिक कर देते हैं। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने लाइव प्रूफ आपको दिखाया हूँ, आवाज़ भी आ गया, ठीक है। उसके बाद में हम उसको बैक चलते हैं और गैलरी में आपको दिखाता हूँ। तो गैलरी में अभी हमने ये वीडियो रिकॉर्डिंग किया हूँ, ये देखो। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। ठीक है दोस्तों, बहुत ही आसान है, कोई भी कर सकता है। तो ऐसे ही दोस्तों आप अपने मोबाइल में सेटिंग कर सकते हैं, आवाज़ आ जाएगा, ठीक है जी। अगर फिर भी नहीं आती तो हमको कमेंट कर देना, मैं आपको दूसरी डिटेल्स में वीडियो बना दूंगा, ठीक है जी। बाकी वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।